क्या आप जानते हैं कि छींकने के बाद हम क्यों कहते हैं ब्लेस यू? पुराने समय में लोग मानते थे कि छींकते ही आत्मा शरीर छोड़ सकती है या बुरी आत्माएं प्रवेश कर सकती हैं। इसलिए लोग डरते थे और आशीर्वाद देते थे। छठी सदी में जब प्लेग फैला, पोप ने लोगों को सुझाव दिया कि छींकने वालों को गॉड ब्लेस यू कहकर उनकी सुरक्षा करें। लोग सोचते थे कि छींकते समय दिल रुक सकता है, इसलिए आशीर्वाद देना जीवन की रक्षा जैसा था। समय के साथ यह सिर्फ सुरक्षा नहीं, बल्कि शिष्टाचार बन गया। मध्य युगीन गांव से लेकर आधुनिक ऑफिस तक हर जगह लोग स्वास्थ्य और भलाई की कामना करते हैं। आज भी हम हर छींक पर ब्लेस यू कहते हैं। यह हमारी परंपरा, विज्ञान और सभ्यता का अद्भुत संगम है,